Hello and welcome to the online classes for Kids Heaven Public School. We are presently studying chapter number 6, the title My Childhood, that is an autobiography of APJ Abdul Kalam, which is an extract from his book Wings of Fire. This is chapter 6, book Beehive, and for class 9. So we are on paragraph number 4. Let us continue. So as we said, every child is born with some inherited characteristics. एक बच्चा जब पैदा होता है उसके अंदर कैरेक्टरिस्टिक्स कुछ आते हैं पेरेंट्स से, बाकी जो उस सोसाइटी में वो रहता है जहाँ पर, वहाँ से सोशियो इकोनॉमिक, वहाँ के अलग अलग दुनियादारी वो सीखता है, इमोशनली अटैच्ड होता है एंड बहुत अलग अलग तरीके से वो ट्रेन होता है, ठीक है, अलग किस्म के लोगों से. आई इनहेरिटेड ऑनेस्टी एंड सेल्फ डिसिप्लिन फ्रॉम माई मदर. मैंने अपने आप पे मैंने ईमानदारी सीखी है, ठीक है, अपने पेरेंट्स से, अपने फादर से मैंने ईमानदारी और सेल्फ डिसिप्लिन ली है, ठीक है. अपने आप को काबू में रखना, अपने आप को कंट्रोल करना, अपने लिए तरीके बनाना, ठीक है, जो मैं कहता हूँ वो मैं पूरा करने की कोशिश करूँगा, ठीक है, ये सेल्फ डिसिप्लिन होती है. एंड ऑनेस्टी, जो कि हम ईमानदारी को कहते हैं, सो ये मैंने अपने फादर से सीखा है, लिया है. फ्रॉम माई मदर I inherited faith in goodness and deep kindness, and so did my 3 brothers and sister. अपनी मदर से इन्होंने क्या इनहेरिट किया है, वो है एक यकीन अच्छाई करने में, ठीक है, एंड डीपली काइंड होने के लिए, मतलब दयालु होना एक बहुत अच्छी बात होती है. ये इन्होंने अपनी मदर से सीखा है और इनके तीनों भाई और बहन ने भी. I had 3 close friends in my childhood. इनके बचपन के, चाइल्डहुड मीन्स बचपन, 3 करीबी दोस्त थे. रामानंद शास्त्री, अरविंदन एंड शिवा प्रकाशन, ठीक है, ये इनके 3 दोस्त थे, काफ़ी करीब थे. ऑल दीज बॉयज वे फ्रॉम ऑर्थोडॉक्स हिंदू ब्राह्मण फैमिलीज. ये तीनों लड़के ब्राह्मण थे, ठीक है. एज चिल्ड्रन none of us ever felt any difference amongst ourselves because of our religious differences and upbringing. जब हम बच्चे थे, हम में से किसी ने भी कोई फर्क नहीं समझा था कि हमारे धर्म अलग हैं, ठीक है. इनफैक्ट रामानंद शास्त्री वॉज द सन ऑफ पक्षी लक्ष्मण शास्त्री, द हाई प्रीस्ट ऑफ द रामेश्वरम टेम्पल. सो इनमें से जो मेरा एक दोस्त था रामानंद शास्त्री, ये तो पक्षी लक्ष्मण शास्त्री का बेटा था, जो कि रामेश्वरम मंदिर के सबसे ऊंची स्टेटस के पंडित थे. लेटर he took over the priesthood of Rameshwaram temple from his father. यहाँ तक के बाद में रामानंद